नमस्कार फ्रेंड्स, मांडवी किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम अपने किचन से आपको बाटी की रेसिपी देने जा रहे हैं। इसके लिए जो जो इंग्रेडिएंट चाहिए वो इस तरह है। ये हमने आटा लिया है। हमने इस कटोरी से 1.5 कटोरी हमने आटा लिया है। इसी कटोरी से 1 कटोरी हमने चने के भुने हुए चने का सत्तू लिया है। आप चाहें तो ये सत्तू रोस्टेड चना बिना छिलका वाला मार्केट में हमारे यहाँ तो मिलता है, उसका आप मिक्सी में पाउडर बना लें। जैसे कि हमने आज रोस्टेड चना का ही पाउडर बना लिया है। इसमें डालने के लिए हमने एक छोटा प्याज बारीक टुकड़ों में कट करके रख लिया है। 6-7 गार्लिक, वो भी बहुत ही बारीक हमने कट करके रखा है। थोड़ा सा अजवाइन, 2 हमने हरी मिर्च लिया है छोटी, वो भी कट करके रख लिया। आप चाहें तो अपने इस सत्तू में लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। 1 छोटा टुकड़ा अदरक हमने ग्रेट करके रखा है। आधा चम्मच हमने अमचूर पाउडर लिया है। थोड़ा सा 1/4 टीस्पून हमने क्रश करके जीरा रख लिया है। हम अपने सत्तू में थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल यूज़ करने वाले हैं, तो वो भी हमने रख लिया है। और थोड़ा सा लाल मिर्च का भरा हुआ अचार, ये हम उसमें मिलाएंगे। तो सबसे पहले हम अपना आटा तैयार करते हैं। आटे में हम 2 बड़े चम्मच हम मोयन के लिए ऑयल डाल दिया। थोड़ा सा नमक हम आटे में डालेंगे और पेस्ट में अपने सत्तू वाले में डालेंगे। थोड़ा सा अजवाइन, आटे में बस हम इतना ही चीज़ डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारा मोयन हमने डाल के मिक्स कर लिया। अब हम अपना आटा तैयार करेंगे और इसका आटा रोटी के तरह एकदम सॉफ्ट हम बनाएंगे, क्योंकि स्टफिंग की कोई भी चीज़ होती है तो वो रोटी की तरह बनाएंगे तो वो फटता नहीं है। कड़ा आटा इसका हम नहीं सानेंगे। ऐसे हम इसका एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। ये मेरा आटा अब तैयार हो गया है। अब हम इसको 10 मिनट के लिए रख देंगे। आटे को अपने हम 10 मिनट के लिए रख देंगे, फिर हम अपना सत्तू वाला पेस्ट रेडी करेंगे। अब हम अपना ये सत्तू का पेस्ट तैयार करेंगे। इसमें हम थोड़ी सी अजवाइन, ये हमने इतनी अजवाइन लिया है, आधा चम्मच। क्रश करा हुआ जीरा जो हमने लिया है वो भी हमने डाल दिया। अमचूर पाउडर, गार्लिक, थोड़ा सा ग्रेटेड अदरक, और हरा मिर्चा जो हमने कट करके रखा है वो भी डाल दिया। अब इसमें हम नमक डालेंगे। आटे में भी हमने नमक डाला है, इसलिए हम बहुत ज़्यादा नमक इसमें नहीं डालेंगे, थोड़ा सा ही अंदाज से डालेंगे। अब इसमें हम 2 चम्मच सरसों का तेल डाल देंगे। अनियन जो हमने कट करके रखा है वो भी डाल देंगे। थोड़ा ज़्यादा हमको लग रहा है, हम पूरा नहीं डालेंगे। लाल मिर्च का जो हमने अचार रखा है वो डाल लेंगे। धनिया,
अब हम ये सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये मेरा आटा भी तैयार है एकदम, और पेस्ट हमने बना लिया है। हमने एक भगोने में आधा भगोना पानी, आधा चम्मच रिफाइंड डाल के हमने बॉयल होने को रख दिया है। हम छोटी छोटी इस तरह से लोइयाँ लेके, इतनी छोटी छोटी, क्योंकि बाटी बना रहे हैं तो बाटी छोटी ही बाटी अच्छी लगती है। आप चाहें तो इसको बड़ी और कर सकते हैं। ऐसे इसका मुंह बंद करके और बहुत ही हल्के हाथ से हम इसको जरा सा बस बेलेंगे इस तरह। और अगर आप चाहें तो इसकी चक्की और बड़ी लोइयाँ, पेड़े ऐसे बड़े लेके इतना बड़ा लीजिए और भरिए और थोड़ा सा इसको बड़ा कर दीजिए तो आपका कचौड़ी बन जाएगा। लेकिन बाटी बना रहे हैं तो ये इसी तरह की छोटी छोटी हम बनाएंगे। मुंह इसका एकदम अच्छे से बंद करके बहुत हल्के हाथ से बस ऐसे करके हम सारी अपनी बाटी तैयार कर लेंगे। ये मेरा पानी अब बॉयल हो रहा है। हम इसमें ये जो हमने बाटी बनाई है सब इसमें धीरे धीरे डाल देंगे। और जब मैं ये मेरी बाटी फूल के पानी के ऊपर आ जाएगी तब हम इसमें से हटाएंगे। ये मेरा उबलेगा। आप जब भी इसका पेस्ट बनाएं तो एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि ये बहुत ज़्यादा भुरभुरा सा एकदम ना रहे। तो मस्टर्ड ऑयल हमने 2 डाला है, अगर आपको ज़रूरत हो तो आप इसको 3 भी कर सकती हैं। भुरभुरा ना रहे, ये इस तरह से पेस्ट रहे। ये मेरी बाटियां देखिए सब ऊपर आ गई हैं पानी के ऐसे। अब हम आंच बंद कर देंगे और इसको एक छलनी में निकाल लेंगे। देखिए इसका कलर भी अब चेंज हो गया है। अब हम इसको थोड़ी देर के लिए ठंडा करेंगे। हमको बहुत जल्दी है तो हम इसको फ़ैन चला के थोड़ी देर रख देंगे तो ये ठंडा हो जाएगा। अब मेरा ये ऑयल भी गर्म हो गया है। ये हमने चेक कर लिया अपने ऑयल को। अब हम अपनी बाटी सब तल लेंगे। आप अगर पहले से इसको बॉयल करके रखे रहेंगे तो अच्छा रहेगा, तो बहुत जल्दी ये तला जाएगी। इस तरह से हम अपनी सारी बाटियां ऐसे तल लेंगे। आँच हम अपनी तेज़ रखेंगे, लेकिन अगर बहुत लाल होने लगे तो बीच में थोड़ा सा धीरे करेंगे। ऐसे हम पलट पलट के अपनी सभी बाटियां अच्छे से, ये हमारी सब हो गई हैं। ऐसे हम सारी बाटियां को अपने तल के निकाल लेंगे। अब मेरी ये बाटी खाने के लिए एकदम रेडी है। आप इसको, हमने आलू बैंगन टमाटर का चोखा बनाया है और टोमेटो की चटनी बनाई है। आप भी इसको इसी तरह बनाइए। ये बड़ी ही टेस्टी क्रंची सी बाटी होती है। आप इसको ज़रूर बनाइए। लाइक करिए, शेयर करिए और अपने एक्सपीरियंस हमें कमेंट बॉक्स में जाके बताइए कि आपको ये कैसा लगा। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, जिससे कि हम आपको अपनी नई नई डिशेस
हमेशा अपने किचन से भेज सकें।